अम्मा, मैं इस जंगल का राजा हूँ। कहता हूँ मैं सबका बाप हूँ। फिर भी मैं दांतों को हंसते देखता हूँ। गधे को रोज गीत गाते देखता हूँ। हाथी मुझ पर पानी छिड़कता है। लोमड़ी के चेहरे पर हंसी का भाव है। अब कोई मेरी सुनता ही नहीं। मानो मैं बस एक बोझ हूँ। सुबह उठता हूँ तो देखता हूँ खेत में गधा गीत की धुन गा रहा है। जब बाघ राजा क्रोधित होता है तो पेड़ों से पत्ते तोड़ देता है। उफ, मेरी भी ऐसी हालत है। जंगल का राजा फिर भी निराश। सब कहते हैं राजा बूढ़ा हो गया। अब तो बस नींद की आस है। लोमड़ी कहती है, राजा, एक खेत में सुनहरी घास है। जाओगे तो मजा आएगा। रास्ते में किस्मत खुल जाएगी। मुझे लगता है, आह, मजा तो है। मैंने एक बार देखा है। लेकिन दांत फुसफुसाते हैं, ये तो जाल है, मजाक में गम। फिर भी मैं तो राजा बाघ हूँ। किससे डरता हूँ? अगर खतरा आए तो चलो सब दहाड़ते हुए भाग जाएं। मेरी नाक बड़ी है, मेरे कान बड़े हैं, मेरा पेट फिर भी सबसे भारी है। राजा कहते हैं, हे हाथी, गधे की तरह चल। मैं एक शांत जानवर हूँ। मैं किसी को नुकसान नहीं पहुँचाता। मैं कोई परेशानी नहीं पहुँचाता। फिर भी लोमड़ी कहती है, अरे भाई, चलो सुनहरी घास खाते हैं प्यारे। मैं शब्द सुनता हूँ, मेरा दिल खुश हो जाता है। मुझे लगता है अब मैं अमीर हो जाऊंगा। मैं अपना पेट सुनहरी घास से भरूंगा और राजा को उपहार में दूंगा। टुनटुनी चिल्लाती है, नहीं, नहीं, नहीं। यह जाल है, यह जाल है, वहां मत जाओ। मैं कहता हूँ, टुनटुनी रानी, तुम छोटी हो, तुम्हें इतना भी नहीं पता। जहां भी दूर से खेत में कुछ चमकीला दिखाई देता है। मैंने सोचा, जानू, मैं भागा, मैं जाल में फंस गया। फिर मैंने एक कौवे की हंसी सुनी, अगर तुम फंस गए, हाथी भाई। मैंने कहा, सियालदा, कृपया दया करो। उसने कहा, क्या तुम मुझे स्वीकार नहीं करते? आखिरकार मुझे समझ आ गया। शब्द जितने मीठे होते हैं उतने ही मीठे होते हैं, भाई। हाथी की नाक भले ही बड़ी हो, उसकी बुद्धि छोटी होती है। मैं गधा गोपाल हूँ। मैं सुबह शाम गाता हूँ। मैं जंगल का गायक हूँ। भाई, मेरे गले में नमक है। बाघ राजा ने गुस्से से कहा, मैं चाहता हूँ कि तुम्हारा गाना बंद हो। मैंने कहा, राजा, मेरे गले में शहद है। लोमड़ी मुस्कुराती हुई आई और बोली, गोपाल भाई, उस खेत में जाकर गाओ। सारे गांव वाले सुनेंगे। मैं जाता हूँ, आखिरकार बच गया। मेरा माथा ठीक है। टुनटुनी ने मुझे बुद्धि दी। मैंने मन ही मन सोचा, लोमड़ी की बातों पर भरोसा करना मूर्खता है। हाँ हाँ, मैं इस जंगल की चतुर लोमड़ी हूँ। मैं सबको चकमा देती हूँ। मेरा दिमाग चकरा जाता है। बाघ राजा बहुत गुस्से में है, पर मैं बहुत मूर्ख हूँ। हाथी शांत रहते हुए भी वह कम कठोरता से समझता है। गधा कितना सीधा है, हंसते ही पिघल जाता है। मैं कहता हूँ, उस खेत में सोना है। वह तुरंत भाग जाता है। उनकी आंखों में धूल के साथ मैं दूर से देखता हूँ। वे जाल में फंस जाते हैं और नाचते हैं। मैं हंसता हूँ और जंगल में इधर-उधर दौड़ता हूँ। मुझे लगता है आज रात हम खाएंगे बाघ राजा का मांस। मैं हाथी की हड्डियों, गधे के दही, चावल की भूसी पर कबाब बनाऊंगा। पर टुनटुनी मूर्ख है। उसने मुझे सारी खबरें सबसे पहले। बाघ राजा की आंखें लाल हो गईं। मैं डर के मारे जंगल की ओर भागा। अब मुझे मीठी बातें समझ आ रही हैं। जंगल में सबका दुश्मन। जाल बिछाओगे तो जाल में फंसोगे और लोमड़ी भी मर जाएगी।
मैं टुनटुनी रानी हूँ, छोटी मगर समझदार। सब मुझे एक शांत चिड़िया समझते हैं, पर असल में मैं एक रानी हूँ। लोमड़ी के चेहरे पर मीठी बातें, आंखों में छल। उसकी मुस्कान का मतलब खतरा, उन्हें समझ ही नहीं आता। बाघ राजा गुस्से में दहाड़ता है, हाथी जाल में फंस जाता है। गधा गीत की लय में गाता है, जंगल हंसता है। मैं कहता हूँ इस जंगल में जिंदा रहना है तो बुद्धि चाहिए। चमकदार बातें सुनकर दिल मत खोलो भाई। आखिरकार सब लोग वापस आ गए। उनके चेहरों पर धूल थी, आंखों में आंसू थे। उन्होंने कहा, टुनटुनी रानी, तुम असली हो, अपनी जैसी नहीं, मेरी प्यारी। मैं हंसते हुए कहती हूँ, जितने मीठे बोल बोलोगी उतने ही छिपे हुए जाल होगे। सावधान रहो सब लोग, वरना मुसीबत में पड़ जाओगे। भले ही तुम एक छोटी सी चिड़िया हो, तुम्हारा ज्ञान बहुत बड़ा है। यही मेरा मानक है। अगर लोमड़ी के जाल से बचना है तो मेरा गाना सुनो।